यूकलिप्स एक ऐसा पौधा है कि जिसके बीजों से निकला हुआ तेल यूकलिप्स ऑयल के नाम से इस वक्त एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन में तकरीबन हर खांसी के सिरप में इस्तेमाल होता है। यूकलिप्स ऑयल बेसिकली इसको रोगन सफ़ेदा भी कहते हैं। ये सफ़ेदे के जो दरख्त होते हैं जो बहुत लंबे लंबे होते हैं और उनके लंबे लंबे पत्ते होते हैं, तो ये उनके बीजों में से निकाला हुआ तेल होता है। तो आज मैं आपको, चूँकि सर्दी का मौसम शुरू हो चुका है और सर्दी के अवारज़ात में एक आर्ज़ा है खांसी का लाहिक हो जाना, खांसी आ जाना। और ये आम तौर पे इन दिनों में एक तो मौसम के अंदर रतूबत के सर्दी की वजह से खुश्क हो जाने की वजह से होता है, और दूसरे नंबर पे हम ग़िज़ाई बेएतदालियाँ करते हैं, ख़ास तौर पे मूंगफली ज़्यादा खाना, दही बल्ले और फिर इसी तरह गोलगप्पे वगैरह, और साथ साथ में कोल्ड ड्रिंक्स चूँकि कार्बोनेटेड बेस होती हैं, तो ये जब हमारे जिस्म के अंदर जाती हैं तो ये एकदम हमारे ब्लड के टेम्परेचर लेवल को नीचे कर देती हैं। इसकी वजह से सबसे पहला जो असर आता है वो हमारे आता है लिवर पे। हमारा लिवर जो है अपने फंक्शन को कम कर देता है, क्योंकि उसके अंदर रिक्वायर्ड टेम्परेचर बरकरार नहीं रहता। तो इस वजह से ब्लड के अंदर थिकनेस आ जाती है, और उस थिकनेस की वजह से जब यही ब्लड फेफड़ों के मुकाम पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस के लिए जाता है तो वहाँ पे रतूबात रह जाती हैं जो फेफड़ों में रुक जाती हैं, और रुकने की वजह से वहाँ पे खांसी या खराश शुरू हो जाती है। तो इसी तरह फिर जब हम ऐसी सब्ज़ियाँ जिनके अंदर कैल्शियम ज़्यादा है, या अगर इन दिनों में जब सर्दी शुरू हो रही हो तो हम कैल्शियम के मुरक्कबात का इस्तेमाल जारी रखें। जैसा कि आम तौर पे ये एडवाइज़ की जाती है कि जी रोज़ाना कैल्शियम लें। हालांकि ये एक ऐसी अजीब सी बात है कि जिसको अगर हम इसके हक़ाइक़ पे इंशाल्लाह कभी दूसरे मौके पे बात करेंगे तफसील के साथ। तो कैल्शियम बेस्ड चीज़ें ग़िज़ाएँ अगर आप ज़्यादा लेते हैं तब भी आपके ब्लड के अंदर थिकनेस आ जाएगी। और इसी तरह आप अगर नाकस घी तेल से बनी हुई चीज़ें जैसा कि पकौड़े है, और इसके बाद आपके समोसे हैं, इसी तरह मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, आलूओं की चिप्स है, तो ये जब आप इस्तेमाल करते हैं तो इसकी वजह से आपके खून के अंदर बलगमी, कच्ची बलगम के मादे रुक जाते हैं और वो फेफड़ों के मुकाम पे आके आपके लिए खांसी का सबब बनते हैं। तो हम बात कर रहे थे यूकलिप्स की या सफ़ेदे की। तो सफ़ेदे के पत्ते जो हैं, खुशक पत्ते, ये खांसी का बेहतरीन इलाज हैं, खांसी का बेहतरीन घरेलू इलाज हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह ये मुजर्रब तरीन इलाज है। इसको आपने करना ये है कि सफ़ेदे के पत्ते अच्छी तरह खुशक किए हुए लें, उनको ग्राइंड करें, और ग्राइंड करने के बाद उनको कपड़े की मदद से छान लें। तो आप इसके अंदर चीनी मिला सकते हैं, ग्लूकोज़ मिला सकते हैं। तो ये ऐसे होगा कि अगर आप 100 ग्राम पत्ते लेते हैं तो उनके अंदर 50 ग्राम चीनी ग्राइंड कर लें। जिनको शुगर है वो चीनी शामिल नहीं करेंगे, वो बिल्कुल ऐसे ही अकेले पत्ते ही इस्तेमाल करेंगे। तो इसका हाफ़ टी स्पून नीम गर्म पानी के साथ दिन में 2-3 मरतबा लिया जा सकता है। इसी तरह अगर आप चाहें तो सफ़ेदे के पत्तों का जोशांदा बना लें। उसके लिए 1 चम्मच 1.5 कप पानी के अंदर मिलाएं, उसको बॉयल करें। जब 1 कप पानी रह जाए तो उसको नीचे उतारें, उन छान के उसको मीठा कर लें, शहद से मीठा कर लें। और अगर नमक मिलाना चाहें तो नमक भी मिला सकते हैं। तो चाय की तरह इसको नीम गर्म पिएँ, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ पहले ही दिन आपकी खांसी में आफाका हो जाएगा, और आपके फेफड़ों के मुकाम पर रुकी हुई बलगम जो है वो आसानी के साथ निकलना शुरू हो जाएगी। तो इसी तरह आप सफ़ेदे के पत्तों का शहद की मदद से माजून भी बना सकते हैं। तो उसका तरीका ये है कि सफ़ेदे के पत्तों का पाउडर आप शहद में मिक्स करें, इतना मिक्स कर लें कि वो तकरीबन माजून या चटनी के बराबर हो जाए, और आप उसको किसी हवा बंद डब्बे में बंद करके महफूज कर लें। तो उसका भी आधा चम्मच दिन में 2 मरतबा लिया जा सकता है। तो इंशाअल्लाह ये आपके लिए, आपके बच्चों के लिए
और पूरी फैमिली के लिए खांसी का एक ऐसा इलाज है जिसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, जिसमें कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।